नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, समय नहीं बिताते हैं और बात करते हैं एक ऐसे रियल हीरो की, एक ऐसे पात्र की जिन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन संघर्षों को झेला जो कि बहुत ही कष्टकारी था। जी हाँ दोस्तों, अपने अडिग विश्वास, अपने अडिग आत्मबल और अपने कठिन परिश्रम से उन्होंने उस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जो कि एक असंभव लक्ष्य था। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे व्यक्ति की जो कि कक्षा 12th भी पास नहीं कर पाया था और वो आईपीएस बना। जी हाँ दोस्तों, एक कक्षा 12 फेल व्यक्ति, 12वीं फेल हुआ व्यक्ति क्या बनता है? आईपीएस अधिकारी बनता है। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसको देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं, सुनने के बाद आपको एक मन में एक अलग सी ऊर्जा आएगी और आपका निराश हुआ मन जरूर कुछ ऊर्जावान बनेगा और अपने लक्ष्य के प्राप्ति के लिए एक नए उमंग और एक नए जोश के साथ आगे बढ़ेगा, क्योंकि ये कहानी ही ऐसी है दोस्तों। इस कहानी के पात्र हैं मनोज कुमार शर्मा। नहीं, आईपीएस मनोज कुमार शर्मा। जी हाँ दोस्तों, आईपीएस मनोज कुमार शर्मा जो कि कक्षा 12वीं फेल थे और फिर भी आईपीएस बने। और ये कैसे बने, इसकी पूरी कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। और इनके जीवन में वो कौन कौन से पात्र थे जिन्होंने इनका सहयोग किया, हम उनके बारे में भी बात करेंगे कि ये किस तरीके से अपने लक्ष्य को प्राप्त किए और उनका क्या रोल था इनके जीवन में। तो बात करते हैं आईपीएस मनोज कुमार शर्मा की, जिनका जन्म होता है दोस्तों मध्य प्रदेश में मुरैना जिले में। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में इनका जन्म होता है। पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं होती है, एक सामान्य फैमिली थी, संघर्षशील फैमिली थी, जीवन यापन चल रहा था। पिताजी सत्यवादी थे, करप्शन के बीच लड़ रहे थे, इसी बीच इनका भी जीवन चलता है। बड़े होते हैं, 12वीं तक जाते हैं पढ़ते पढ़ते और 12वीं में फेल हो जाते हैं। अब कक्षा 12वीं में फेल होने के बाद, जैसे एक नॉर्मल फैमिली में होता है, एक मध्यम वर्ग की फैमिली में होता है या सभी परिवार में होता है कि जीवन यापन करने के लिए हर कोई कुछ न कुछ कार्य करता है। ये भी एक कार्य करने लगे अपने भाई साहब के साथ। और कार्य करते समय इनके जीवन में एक ऐसी घटना घटती है कि इनको जेल जाना पड़ता है। जब ये जेल में जाते हैं तो वहां पे जो वहां का जेलर होता है, जो वहां का पुलिस होता है, इनके भाई को कस्टडी में लेता है और इनके भाई को जेल के अंदर सलाखों के पीछे ढकेल देता है। अब ढकेलने के बाद इनसे कहता है कि अगर अपने भाई को तुम आज रात तक नहीं छुड़ा पाते हो तो मैं इसको मार दूंगा। इस पे इनके भाई कहते हैं कि मनोज जाओ बंदूक लेके आओ, 2 नाली लेके आओ। इस पे मनोज भागे भागे जाते हैं, लेकिन ये 2 नाली लाने नहीं जाते हैं, ये उस व्यक्ति के पास जाते हैं दोस्तों जिसके कारण इनको लगता है कि मैं 12th फेल हो गया। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए इनके जीवन की घटना किस तरीके से आगे बढ़ रही है। ये उस व्यक्ति के पास जाते हैं जिसके कारण इनको लगता है कि मैं 12th फेल हो गया। आखिर उस व्यक्ति का ओहदा क्या था, वो व्यक्ति कौन थे? जी हाँ दोस्तों, वह व्यक्ति थे दुष्यंत सिंह। जी हाँ, दुष्यंत सिंह ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने इनके जीवन को बदल के रख दिया था। तो दुष्यंत सिंह दोस्तों कौन थे? एक बड़े अधिकारी थे। जी हाँ दोस्तों, पुलिस विभाग में बड़े अधिकारी थे। तो ये उनके पास भागे भागे जाते हैं और कहते हैं कि साहब अगर आप नहीं चलेंगे तो मेरे भाई को मार देंगे। इस पे दुष्यंत सिंह आते हैं और बोलते हैं कि चलो रात हो गई है, सुबह हम देखेंगे क्या मामला है। इस पर मनोज कुमार बोलते हैं कि सर सुबह क्यों देखेंगे, सुबह होते होते तो वो मेरे भाई को मार देंगे। तो दुष्यंत सिंह चले जाते हैं नीचे। फिर ये चिल्ला के बोलते हैं कि अगर आपको यही करना था
तो आपने नकल क्यों रोका? जी हाँ दोस्तों, ये 12वीं कक्षा में क्यों फेल हुए थे उसका उत्तर यहीं पे है। हुआ क्या था कि जब ये 12वीं कक्षा में थे मनोज जी, तो दुष्यंत सिंह ने जाके वहां पे नकल रुकवा दिया था, जिसके कारण उस जिले और उस गांव के स्कूल के लगभग बच्चे फेल हो गए थे, 12th पास नहीं कर पाए। मतलब जिस स्कूल में मनोज कुमार शर्मा पढ़ रहे थे उस स्कूल के लगभग सभी बच्चे फेल हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि दुष्यंत सिंह ने वहां पे जाके नकल को रुकवा दिया था। तो यही बात वो चिल्ला के दोबारा बोलते हैं कि तो फिर आपने नकल क्यों रुकवा दिया? अगर आपने नकल नहीं रुकवाया होता तो मैं कक्षा 12th पास हो गया होता, और मैं जब कक्षा 12th पास हो गया होता तो मैं कहीं नौकरी करता, कहीं जॉब करता। इस पर दुष्यंत सिंह नीचे आते हैं और इनके साथ चलते हैं, पुलिस स्टेशन में आते हैं। वहां पे ये दुष्यंत सिंह इनके भाई को छुड़ा देते हैं। छुड़ाने के बाद जब रास्ते में ये लोग आ रहे होते हैं तो वो भी आते हैं और इनको बोलते हैं कि चलो आप लोगों को घर छोड़ देता हूं। जब ये उनके जीप में बैठते हैं तो टकटकी निगाहों से वो दुष्यंत सिंह को देखते रहते हैं और बड़े मन से प्रसन्न होते हैं, बहुत खुश होते हैं उनके व्यक्तित्व पर कि अरे ऐसा व्यक्तित्व का धनी, ऐसा ईमानदार व्यक्ति, अब मुझे भी इनकी तरह बनना है। देखिए दोस्तों, ये इनके मन में बातें चल रही थी। जब ये अपने घर के पास पहुंचते हैं, दुष्यंत सिंह कहते हैं कि चलो आप लोगों का घर आ गया। उतरते हैं गाड़ी से, जीप से उतरते हैं, और जीप से उतरने के बाद ये दुष्यंत सिंह के पास जाते हैं और कहते हैं कि सर हमें आपकी तरह बनना है। इस पर दुष्यंत सिंह एक बहुत बड़ी बात कहते हैं, और वो बात कहते हैं अगर आपको मेरी तरह बनना है तो आपको चीटिंग छोड़नी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, चीटिंग, नकल। और ये बहुत बड़ी सीख है, ये हम सभी के लिए बहुत बड़ी सीख है। हम मेहनत नहीं करना चाह रहे हैं, हम सोचते हैं कि कोई चीज आसानी से बस हमें मिल जाए, और यही आज के समय में करप्शन का बहुत बड़ा कारण है दोस्तों। आप सभी लोग समझ रहे होंगे मेरी बातों को, क्यों ये बहुत बड़ा कारण नहीं है करप्शन का? आज के समय में अगर लेखपाल आ रहा है, भाई लो भाई साहब 500 लो, मेरा ये कर दो। है पुलिस स्टेशन में, भाई साहब भाई ले लो इतना कर दो। कहीं भी सरकारी ऑफिस में हम और आप ने करप्शन को बढ़ावा दिया है। अगर हम और आप करप्शन को बढ़ावा नहीं दें, ईमानदारी से रहें, तो एक समय ऐसा जरूर आएगा दोस्तों कि सबको सुधरना पड़ेगा। काम तो आखिर सबको करना ही है, काम तो आखिर सबको करना ही ना सरकारी विभाग में। लेकिन अगर हम उनको बढ़ावा देते हैं तो उनका मन बढ़ता है, और वही होती है ना, जब किसी चीज की लत लग जाती है दोस्तों, तो वहां पे जब पैसे लेने की लत लग जाती है, करप्शन की लत लग जाती है ना, तो वो छूटती नहीं है। लेकिन दुष्यंत जी जैसे लोग अगर इस देश में, इस विभाग में, सरकारी ओहदे पे, किसी भी विभाग में अगर बैठे हैं तो जरूर मनोज कुमार शर्मा जैसे आईपीएस जन्म लेंगे दोस्तों, जरूर लेंगे। और मैं इस बात पे दुष्यंत सिंह को सैल्यूट करता हूं। फिर कहानी आगे बढ़ती है दोस्तों। ये देखिए, एक बहुत बड़ा मोड़ था इनके जीवन में, मनोज कुमार शर्मा जी के बहुत बड़ा मोड़ था। इन्होंने लक्ष्य बना लिया कि आखिर यह व्यक्ति किस ओहदे पे है, किस पदवी पे है कि इन्होंने नकल को रुकवा दिया। इनके जाने के बाद नकल नहीं हुआ, इनके जाने के बाद पुलिस स्टेशन में और कोई कुछ नहीं बोला, मेरा भाई छूट के आ गया, तो उन्होंने उसी समय उस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया कि मैं दुष्यंत सिंह की तरह आईपीएस बनना चाहता हूं। मैं भी वो बड़ा अधिकारी बनना चाहता हूं जिससे मैं अपने समाज का, अपने बीच लोगों का, और सबसे बड़ी चीज की करप्शन को दूर कर सकूं। आगे कहानी बढ़ती है। ये पढ़ाई के लिए सोचते हैं कि मैं किसी तरह क्या करूं कि मैं पढ़ाई कर लूं। फिर ये किसी तरह मेहनत करते हैं दोस्तों, और 12th में पास हो जाते हैं 3rd डिवीजन से। जी हाँ दोस्तों, मेहनत करने के बाद ये 3rd डिवीजन से 12th में पास हो जाते हैं, और फिर ग्रेजुएशन करते हैं, बीए करते हैं। फिर उसके बाद ये कहते हैं कि भाई मुझे उस लक्ष्य को प्राप्त करना ही है, और फिर उस लक्ष्य को प्राप्त करने में इनके जीवन में अब वो पात्र एंट्री करते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, वो पात्र एंट्री करते हैं जीवन में जो इनके जीवन को बदल के रख देते हैं। रेलवे स्टेशन पे इनकी मुलाकात होती है पांडे से। जी हाँ दोस्तों, एक पांडे जी हैं, वो भी युवा हैं, वो भी आईपीएस की तैयारी करने के लिए दिल्ली जाते हैं। ये इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भैया मुझे किसी तरह भी अपने साथ ले आ चलिए, मैं भी आईपीएस बनना चाहता हूं, मैं भी अपने जीवन में कुछ करना चाहता हूं। वो मना नहीं कर पाते हैं और कहते हैं ठीक है चलो।
और सबसे बड़ी चीज दोस्तों कि वो पांडे जी का जो पात्र है वो बड़ा ही प्यारा पात्र है। उनका लक्ष्य कुछ और है और उनके लक्ष्य के आगे उनकी नहीं चल पाती है। क्यों नहीं चल पाती है? क्योंकि उनके पिता नहीं चाहते हैं कि वो कोई और काम करे। उनके पिता चाहते हैं कि वो अधिकारी ही बने, लेकिन एक पिता के सामने एक बेटा झुक जाता है, वो पिता की बात मानता है और अपने जो लक्ष्य है, जो उनके अंदर का हुनर है, वो उसे नहीं कर पा रहे थे और वो अपने पिताजी के कहे अनुसार आईपीएस की तैयारी के लिए दिल्ली जा रहे थे। मनोज कुमार भी उनके साथ हो लेते हैं और दिल्ली जाते हैं। दिल्ली जाने के बाद जब वहां का हाव भाव देखते हैं तो उन्हें कुछ समझ में नहीं आता है, क्योंकि दिल्ली में ऐसी जगहें हैं जहां पे कि आईपीएस, आईएएस इन सब की तैयारियां होती हैं। तो इतने बच्चे, इतनी कोचिंग संस्थानें, इतना पढ़ाई लिखाई का माहौल, हर तरफ बच्चे पढ़ रहे हैं, भागा दौड़ी कर रहे हैं, ये नोट्स, वो किताबें, तो इनसे ये मन विचलित हो जाता है और ये निराश हो जाते हैं कि भाई हम कैसे करेंगे। लेकिन इस पे मनोज बोलते हैं कि घबराओ मत, सब कुछ हो जाएगा। पहले काम करो कि पहले व्यवस्था करो कि तुम यहाँ रहोगे कैसे। भाई ठीक है, तुम मेरे साथ आ गए, मेरे रूम में रह रहे हो, लेकिन उसके बाद आगे क्या? पर पांडे का किरदार निभाने वाले व्यक्ति उनके जीवन में वो जाते हैं और उनको एक ऐसे व्यक्ति से मिलवाते हैं जो कि क्या कर रहे थे, आईपीएस की तैयारी कर रहे थे, जिनका नाम होता है गौरी भाई। अब देखिए, ये पात्र, एक पात्र है पांडे जो कि उनकी उस समय उनके लक्ष्य को प्राप्त कराने के लिए एक वरदान के रूप में उनके साथ आ गए और उन्हें दिल्ली लिवा गए। देखिए, कोई भी इंसान आज के समय में किसी को इस तरह दिल्ली ले जाएगा अपने साथ, दिल्ली बंबई, कि भाई चलो चलो, अब वो कैसा व्यक्ति है, किस तरीके का है, अपने रूम में कोई ले जाएगा? नहीं ले जाएगा। लेकिन देखिए, जीवन में अगर आप संघर्ष करना चाह रहे हैं और आपका अडिग लक्ष्य है तो भगवान भी साथ देता है, और यही हुआ। अब यही हुआ है दोस्तों। अब पांडे जी को कौन लेके जा रहा है? पांडे जी को कौन भेजा? भगवान ने भेजा। एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि मनोज कुमार शर्मा के सपनों को पूरा करने के लिए पांडे जी को भगवान ने भेजा। अब फरिश्ते से तो कम नहीं है पांडे जी मनोज जी के जीवन में। अगर पांडे जी नहीं बोले होते कि नहीं हम आपको नहीं ले जाएंगे, कुछ नहीं करे, शायद मनोज जी दिल्ली नहीं जा पाते, शायद उनका जीवन कुछ और होता। हो सकता था वो अपने भटक जाते अपने लक्ष्य से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो दोस्तों, जो अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है ना, भगवान भी उसकी सहायता करते हैं। अब पांडे जी इनको गौरी भाई के पास ले जाते हैं सलाह के लिए कि मनोज बहुत डरा हुआ है, बहुत घबराया हुआ है, डरो, इसके डर को खत्म करिए और इसको सलाह दीजिए ताकि ये अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। गौरी भाई भी वहां रहते हैं, सीनियर रहते हैं, तैयारी किए रहते हैं कई सालों से, मेंस क्वालिफाई करते हैं, इंटरव्यू में एक दो बार इनका सिलेक्शन नहीं होता है, लास्ट अटेम्प्ट रहता है उनका, वो भी भाग्य उनका साथ नहीं दे रहा था, वो क्वालिफाई नहीं हो पा रहे थे। ऐसा नहीं कि प्री नहीं निकाल पा रहे थे या मेंस नहीं निकाल पा रहे थे, उन्होंने निकाला था, बस वो इंटरव्यू में उनका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था। उस पे वो मनोज को समझाते हैं। एक लूडो गेम आता है जिसमें सांप सीढ़ी का खेल होता है, उस पे तर्क देके वो उनको समझाते हैं कि देखो मनोज, ऐसे चलोगे, यहाँ पे ये सांप बैठा है, फिर ऐसे काटेगा, ये होगा वो होगा, और मेंस में 99 पे जो, अगर तुम 99 वाले पॉइंट से आगे निकल जाते हो, यानी मेंस में इंटरव्यू को अगर तुम क्वालिफाई कर जाते हो तो तुम आईपीएस बन जाओगे। इसमें मनोज कहते हैं कि ये तो बात ठीक है भैया, लेकिन मुझे कुछ काम वो मिल जाता। देखिए, ये लक्ष्य देखिए, ये बोझ नहीं बनना चाह रहे हैं किसी का। ये नहीं कि मैं आपके साथ आ गया तो आपके रूम में ही रहूंगा, आपका ही खाऊंगा, आपके ही पैसे से, नहीं। उनका ये था कि मैं काम करूंगा और मैं पढ़ूंगा भी, यानी मैं किसी पर बोझ नहीं बनूंगा। ये भी एक बहुत बड़ा लक्ष्य होता है दोस्तों। एक बहुत ही आत्मविश्वास वाले व्यक्ति की पहचान होती है, जो अपने ऊर्जा से और अपने संघर्ष से जीना सीखता है। वो किसी पे बोझ नहीं बनना चाहता है। ये कहानी आगे बढ़ती है। गौरी भैया उनको काम पे लगा देते हैं, तरह तरीके के वो काम करते हैं अपने जीवन में। कहीं टॉयलेट साफ करना होता है, कहीं लाइब्रेरी में
किताबों को सही करना है, आटा चक्की पे काम करते हैं। इस तरीके से उनका जीवन चलने लगता है और तैयारी चलने लगती है। संघर्ष वो करते रहते हैं। दिन में 2-3 घंटे सोना, बाकी घंटे काम करना, ये बहुत ही आत्मविश्वास और आत्मबल का काम है दोस्तों। ये सबके बस की बात नहीं है। लक्ष्य अगर है, अगर अपने जीवन को, अपने समाज को, अपने परिवार को दुखों से निकालना है तो दोस्तों आपको लक्ष्य की प्राप्ति करनी ही पड़ेगी और उसके लिए संघर्ष तो करना ही पड़ेगा। अगर आप उसी से डर जाएंगे तो फिर आप संघर्ष नहीं कर पाएंगे। संघर्ष के आप जीवन में कभी आगे ही नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि कोई भी ऐसा काम हो, कोई भी ऐसा बिजनेस हो, कोई भी ऐसा नौकरी हो, बिना संघर्ष, बिना लक्ष्य के और बिना मेहनत के नहीं मिल सकती है किसी को भी। मैं हूं, आप हो, कोई भी हो, किसी को भी नहीं मिल सकता। अब मनोज कुमार के जीवन में ऐसे ही कहानी आगे बढ़ती है उनके। फिर उनके जीवन में एक ऐसी लड़की का एंट्री होता है जिनका नाम रहता है श्रद्धा। जी हाँ दोस्तों, जिनका नाम रहता है श्रद्धा। श्रद्धा अपने पिता के साथ कोचिंग में आती हैं। एक प्राइवेट कोचिंग रहता है, उसमें तैयारी के लिए आती हैं। उसमें मनोज कुमार शर्मा भी गए रहते हैं। मनोज कुमार बोलते हैं कि मुझे इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन चाहिए, कुछ पैसे हैं मेरे पास, आप रख लो और उसके बदले में मैं इंस्टीट्यूशन का कुछ काम भी कर दिया करूंगा और साथ में मेरी पढ़ाई भी हो जाएगी। उसी समय श्रद्धा भी अपने पिता के साथ आती हैं। तो आप देखिए यहाँ पे एक खेला देखिए, यहाँ पे क्या होता है कि कोचिंग संस्थाओं में क्या होती है कि जो बच्चा किसी अच्छे पद पे निकाल दिया, जैसे मैं नीट की बात कर रहा हूं, अगर मैं नीट की कोचिंग कर रहा हूं मेडिकल की, तो इसमें कोचिंग संस्थाएं बहुत है जो क्वालिफाइड बच्चों का अपने स्कूलों में, अपने इंस्टीट्यूशन में फोटो लगाती हैं। क्यों लगाती हैं? क्योंकि लोगों को दिखा सके कि भाई साहब ये बच्चा मेरे यहाँ से पढ़ा है, चाहे वो पढ़ाओ चाहे ना लिखाओ, लेकिन ये एक तरीके का बिजनेस है, क्योंकि उन्हें वो बिजनेस करना है। वहां पे भी ऐसे ही होता है। वहां पे भी एक ऐसे व्यक्ति की फोटो दिखाई जाती है, एक आईपीएस की, जिसके बारे में मनोज कुमार जानते थे और वो बोलते हैं कि मैम ये तो आपके यहाँ से नहीं पढ़े हैं, फिर भी आप इनका फोटो लगाई हैं। तो उनमें रिसेप्शनिस्ट जो होती हैं वो जाती हैं और उनको समझाती हैं कि ये देखो भाई, ये बिजनेस का फंडा है, इसमें तुम टांग मत भिड़ाओ, ये हुआ है, ऐसे ऐसे पैसा, वैसे सब वो बताती हैं। इस पर श्रद्धा उनसे पूछ लेती है रिसेप्शनिस्ट से कि वो व्यक्ति क्या कह रहा था जो अभी आप उठ के गई हैं उनको समझाने। इस पे मनोज जी आते हैं और वो उनको सच बता देते हैं कि देखिए ये जो फोटो है ये यहाँ से व्यक्ति पढ़े हुए नहीं है, यहाँ के ये क्वालिफायर नहीं है, यहाँ से इन्होंने ये आपका यूपीएससी टॉप नहीं किया, यहाँ से आईपीएस नहीं बने। इस पर श्रद्धा के पिता बोलते हैं रिसेप्शनिस्ट से कि जरा आप मुझे फॉर्म दिखाइए, जो फॉर्म है वो दिखा दीजिए आप हमें। और उस फॉर्म को वो अनेबल होती हैं दिखाने में। वो बोलती हैं कि ये नियम नहीं है हमारे पास, जब रहेगा तब तो दिखाएंगे ना, नियम नहीं है। इस पे रिसेप्शनिस्ट और वहाँ के बोलती हैं कि भाई आप जाओ, यहाँ पे एडमिशन लेना है तो लो, नहीं तो फिर आप जाओ। इस पे सभी लोग वहाँ से चले आते हैं। मनोज शर्मा भी अपना जो फीस थोड़ा बहुत दिए रहते हैं वो ले लेते हैं और ये चले आते हैं। अब देखिए, अब जीवन में ऐसे ही घटनाएं घटती हैं। अब देखिए, अब इनके जीवन में एंट्री होती है एक ऐसे इंस्टीट्यूशन की, एक ऐसे कोचिंग की और एक ऐसे टीचर की जो इनकी पूरी रूपरेखा बदल देता है। जी हाँ दोस्तों, इनका एडमिशन होता है। आगे ये किसी तरह अपना भाई सिस्टम बना के एडमिशन लेते हैं दृष्टि आईएएस कोचिंग। जी हाँ दोस्तों, जिसके फाउंडर आप बोल सकते हैं, जिसमें मेन टीचर आप बोल सकते हैं विकास दिव्य कीर्ति। जी हाँ दोस्तों, विकास दिव्य कीर्ति, आप लोगों ने इनकी वीडियोस भी देख रहे हैं, आजकल सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो रहा है ये। इनकी कोचिंग में ये एडमिशन लेते हैं। इनकी कोचिंग में एडमिशन लेने के बाद इनकी पढ़ाई होती है, धीरे धीरे आगे बढ़ता है जीवन। और देखिए, अब यहाँ से दो चीज़ें सीख लेने वाली है कि कोचिंग संस्थाओं में भी एक रोल होता है। जी हाँ दोस्तों, कोचिंग संस्थाओं में भी अपने अपने रोल्स होते हैं। एक रोल होता है कि केवल पैसा कमाना है, टीचर रख दिए पढ़ा रहे हैं। एक रोल होता है कि नहीं, रियल संस्थाएं होती हैं जो कि रिजल्ट देती हैं। तो ऐसा ही कुछ हुआ इनके साथ। एक कोचिंग में गए जहाँ पे इन्हें लगा कि नहीं, ये रिजल्ट नहीं देंगे, ये फेक काम कर रहे हैं, और एक दूसरी कोचिंग में इनको लगा कि नहीं, मैं यहाँ पे बेस्ट कर सकता हूँ, तो इन्होंने एडमिशन ले लिया। अब श्रद्धा की एंट्री हो जाती है इनके जीवन में। श्रद्धा बहुत हेल्प करती है, इनका एक लगाव सा हो जाता है, नोट्स का देना, ये सब चीज़ें होती हैं।
श्रद्धा जो कि बाद में इनसे पहले कलेक्टर बन जाती हैं, एक अच्छे पद को प्राप्त कर लेती हैं, फिर भी इनका सहयोग करती हैं और फिर आगे बढ़ता है जीवन और मेंस का लास्ट अटेम्प्ट आ जाता है और वो इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं। जब वो इंटरव्यू में जाते हैं उससे पहले श्रद्धा उनको कुछ लेटर पे लिख के देती है, वो अपने मन की बात लिखी रहती हैं और फिर कहती हैं कि इसको अभी आप मत पढ़िएगा, इसको जब आप इंटरव्यू दे लीजिएगा तब पढ़िएगा। अब बाद में आगे कहानी बढ़ती है, वो इंटरव्यू में जाते हैं। जब इंटरव्यू में बैठते हैं और ये हिंदी मीडियम के होते हैं, तो जब उनसे वहां पे इंटरव्यू लेने वाले लोगों में से एक लोग पूछते हैं कि भाई साहब इंग्लिश में कुछ बोलते हैं तो इन्हें ये समझ में नहीं आता है। उससे पहले जब ये इंटरव्यू में जा रहे होते हैं तो वहां के जो प्यून होते हैं उनसे बोलते हैं कि तुम ये मत कहना कि मैं 3rd डिवीजन या हिंदी मीडियम से पढ़ा हूं व्यक्ति, सत्य मत बताना, तुम बोल देना कि मैं 3rd डिवीजन इसलिए आया 12th में कि मेरे परिवार में किसी का डेथ हो गया था। इस तरीके से इनको भेजा जाता है। इंटरव्यू में जाते हैं। अब जानते हैं कि इंटरव्यू में भाई आईपीएस बनने के लिए इंटरव्यू देना और उसमें कितना हेजिटेशन होता है और ये कितनी दिक्कतें आई होंगी, ये हम और आप समझ सकते हैं। क्योंकि अगर ये आप हमें और आपको समझना है तो केवल आप कुछ मत करिए, 50 लोगों के बीच में खड़े होकर किसी मुद्दे पे भाषण दे दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं बोल पा रहा हूं कि नहीं बोल पा रहा हूं। ठीक है, वो तो आईपीएस का इंटरव्यू है, पढ़े लिखों के बीच में। जाते हैं अंदर, उनसे इंग्लिश में क्वेश्चंस होते हैं, वो नहीं बता पाते हैं। इसके अलावा वो सारी बातें बता देते हैं जो उनके जीवन में घटी, कि वो 12th कैसे फेल हुए, क्या हुआ उनके साथ, उनके जीवन में बदलाव के लिए कौन आया, कैसे उनका जीवन बदला, ये सारी चीजें उन्होंने अपनी बताई। इसमें एक बार तो उनको ये बोला जाता है कि ठीक है, हो गया आपका इंटरव्यू, आप जाइए। लेकिन उनमें कोई लेडीज रहती हैं और लेडीज बोलती हैं कि उस चैम्बर में, उस बैच में जो इंटरव्यू ले रही थी, तो वो बोलती है कि मनोज जरा 2 मिनट बाहर वेट करिएगा। फिर ये बाहर जाते हैं। बाहर जाते हैं, घबरा जाते हैं एकदम, पूरा समझ में नहीं आता। तो वहां पे इनसे वो लेटर निकालते हैं जो श्रद्धा जोशी ने इनको दिया रहता है। श्रद्धा तो उस लेटर में लिखा रहता है कि मैं आपके साथ जीवन बिताऊंगी, चाहे आप आईपीएस बनो या ना बनो, मैं आप ही के साथ रहूंगी, मुझे कोई फर्क नहीं है। अब बात आगे बढ़ती है, इनको दोबारा बुलाया जाता है इंटरव्यू में। फिर इंटरव्यू होता है इनका। इनसे पूछा जाता है कि अब तो आपका लास्ट अटेम्प्ट है, अब आप जीवन में क्या करोगे, अगर आप आईपीएस नहीं बन पाते हो तो आप क्या करोगे। तो इन्होंने बोला, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा और अपने लक्ष्य के प्राप्ति तक नहीं रुकूंगा। ये बहुत बड़ी चीज है दोस्तों। हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, यानी मैं हार नहीं मानने वाला और किसी से रार नहीं करूंगा, किसी को दोषारोपण नहीं करूंगा, किसी को कुछ नहीं कहूंगा। अब जो होना था वो हो गया। इसके बाद उनकी जो वहां बैच में लेडीज रहती हैं, लेडीज वो पूछती हैं महिला अधिकारी कि अगर आप आईपीएस में नहीं सिलेक्शन होता है तो आप फिर क्या करोगे। तो उन्होंने बोला कि मैं उस गांव में जाऊंगा, बच्चों को पढ़ाऊंगा और उनके जीवन के लिए, उनकी अच्छाई के लिए काम करूंगा, उनके सुनहरे भविष्य के लिए। इसके बाद इंटरव्यू खत्म हो जाता है और फिर आता है सिलेक्शन का दिन। सिलेक्शन वाले दिन ये खड़े रहते हैं, श्रद्धा जाके इनको देखती हैं लिस्ट में इनका नाम आया है कि नहीं, और ये क्वालिफाई हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक 12th फेल व्यक्ति अपने साहस, अपने आत्मबल से उस लक्ष्य को प्राप्त कर चुका होता है जिस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उसने अडिग मेहनत किया, बहुत संघर्ष किया, बहुत मेहनत किया। बाथरूम को साफ करना, आटा चक्की में दिन भर पड़े रहना, उसी आटा चक्की में पढ़ाई करना, ये बहुत बड़ी चीजें होती हैं दोस्तों। दिन भर काम करना, थके रहना, इसी तरह अपने जीवन को प्राप्त करना लक्ष्य के प्रति, ये बहुत बहुत बड़ी चीज होती है। किसी तरह जीवन जी के किसी तरह संघर्ष करना, लेकिन इन्होंने किया, अपने उस संघर्ष को छोड़ा नहीं। और लास्ट में क्या होता है, रिजल्ट आपने देख लिया।
अब दोस्तों बहुत बड़ी चीज इसमें जो पात्र हैं उनकी है, जैसे श्रद्धा का आना उनके जीवन में को बदलाव करना, पांडे का आना उनके जीवन में बदलाव होना, और गौरी भैया का आना उनके जीवन में बदलाव होना, और दुष्यंत सिंह का आना इनके जीवन में बदलाव होना। कहीं ना कहीं ये सभी पात्र भगवान का रूप थे कि जिन्होंने कहा कि मनोज तुम आगे बढ़ो, मैं तुम्हारे साथ हूं, और इन्होंने सहयोग किया। तो भाई आज के जीवन में भी यही है, हर जगह पे आपके ऐसे आदमी पड़े हैं, बस हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उस मेहनत को निरंतर करने रहना है। अगर हम उसको करते रहेंगे, निरंतर अभ्यास करते रहेंगे, तो हम अपने लक्ष्य को जरूर प्राप्त कर लेंगे। तो श्रद्धा जैसी सहयोगी, जीवन संगिनी, पांडे जी जैसा अच्छा इंसान, दोस्त, और गौरी भैया जैसा रास्ता दिखाने वाला व्यक्ति आज के जीवन में होना जरूर है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे लोग अगर आपके जीवन में हैं तो उनको अपना बना के रखिए, उन्हें गले से लगा के रखिए। तो आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।